तो आज हमारे पास है 7 रुपए और 10 रुपए वाला 2 चक्री। देखते हैं कौन जीतता है। शुरुआत करते हैं 7 रुपए वाले चक्री से। ये काफी अच्छे तरीके से जल रहा है। तो चलिए 10 रुपए वाले चक्री को जलाते हैं, देखते हैं कैसे जलता है। तो विनर रहा है 10 रुपए वाला चक्री।